क्या आप भी खांसते खांसते परेशान हैं? खांसते खांसते बलगम आ रहा है? क्या आपको खांसी रोग हो गया है? आप बहुत सी दवाएं, बहुत सी डॉक्टरों की दवाओं इस्तेमाल करने के बावजूद भी खांसी रोग से जूझ रहे हैं? तो इस्तेमाल करें कासा अमृत। क्या है कासा अमृत, आइए जानते हैं इस वीडियो के माध्यम से। नमस्कार मित्रों, मैं हूं आपका दोस्त सत्या। आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल सत्या सपोर्ट। कासा अमृत एक हर्बल कफ सिरप है जिसे बैद्यनाथ कंपनी ने बनाया है। बच्चों व स्त्रियों के लिए सुरक्षित, अल्कोहल रहित, पीने से नींद न आए, तुरंत आराम। मित्रों, ये कासा अमृत सिरप कौन कौन सी जड़ी बूटियों से तैयार किया है और ये कौन कौन से रोगों को ख़त्म करता है, आइए जानते हैं। सूखी कफ युक्त एवं एलर्जिक खांसी में लाभकारी, पुरानी व कठिन खांसी, हफनी आदि में उपयोगी, गले की खराश, गला बैठना आदि दूर करने में लाभदायक, कफ को पतला करके निकालने में गुणकारी। जड़ी बूटी का नाम है सोमलता। सांस फूलना व सांस की नली की सूजन कम करती है, अस्थमा में लाभकारी। दूसरी जड़ी बूटी है तुलसी, कफ को बाहर निकालती है तथा कई प्रकार के ज्वर में लाभकारी। तीसरी जड़ी बूटी है मुलेठी, गले की खराश को कम करती है। चौथी जड़ी बूटी है अंडूसा, सांस की नली को फैलाता है तथा एलर्जी को कम करता है। इन 4 जड़ी बूटियों से कासा अमृत सिरप तैयार किया है। अब बात करते हैं ये बनाया कहाँ गया है। बैद्यनाथ जुकाम व नज़ला में उपयोगी। बैद्यनाथ कंठ सुधारक बटी, गले की खराश को दूर करे। बैद्यनाथ असली आयुर्वेद, डॉक्टर फ्री कॉल नंबर, झांसी। ये अधिकतर दवा प्रत्येक मेडिकल पे आपको मिल जाएगी। अब बात करते हैं इसको यूज कैसे करेंगे। सबसे पहले पैकेट को खोल के आप इस तरह बोतल को हिलाएंगे अच्छी तरीके से। उसके बाद इस बोतल के ऊपर एक दवा मापने के लिए ढक्कन दिया गया है और जिस पे अच्छी तरीके से लिखा गया है 2.5 ml। अगर दवा आपको लेना है तो ग्रीन वाली लाइन तक ढक्कन में दवा करें। 50 ml का निशान है पीली वाली लाइन और 10 ml के लिए लाल वाली लाइन तक दवा भरें। यूज कैसे करना है बात करते हैं। दवा को 5 ml से 10 ml तक दिन में 2 बार आप ले सकते हैं। बात करते हैं प्राइस की, तो ये 100 ml की बोतल है, 90 रुपये इस पे पड़ा हुआ है। और एक 50 ml में भी आता है जो कि 50 ml वाली बोतल का प्राइस है 57 रुपये 50 ml। क्योंकि मैं ये 2 बोतल इस्तेमाल कर चुका हूँ और इसका रिज़ल्ट बहुत अच्छा है, इसीलिए आप लोगों के बीच शेयर कर रहा हूँ। यदि आपको इस तरह का कोई रोग हो तो आप इस दवा का इस्तेमाल कर सकते हैं। दवा का इस्तेमाल करने से पहले किसी डॉक्टर का परामर्श अवश्य लें। मित्रों, कोरोना काल के चलते हुए मैं भी खांसी रोग से जूझ रहा था। एक दिन अपने मित्रों के साथ बैठा था और मुझे बार बार खांसी आ रही थी, तो मैंने इस बीमारी को अपने दोस्तों के साथ शेयर किया। मेरे एक दोस्त ने बताया, आप कासा अमृत नाम के सिरप का इस्तेमाल करो, खांसी रोग के लिए बहुत ही बढ़िया है। तभी मैं मेडिकल से पहले 50 ml का बोतल लाया, मैंने यूज किया, मुझे फ़ायदा मिला। फिर 100 ml का बोतल लाया, लगभग 150 ml सिरप मैंने इस्तेमाल किया, वो भी गर्म पानी के साथ। मुझे दोस्त ने बताया यदि आप 1 गिलास गर्म पानी के साथ 10 ml दवा सुबह शाम लेंगे तो बहुत ही जल्दी रिजल्ट और बहुत ही जल्दी फ़ायदा होगा। तो इसी तरह मैंने 1 गिलास गर्म पानी के साथ 10 ml सुबह, 10 ml शाम को लिया और मैं एकदम से फिट हूँ। मेरा खांसी रोग ख़त्म हो गया।
यदि आपको भी इस तरह का कोई रोग है तो आप भी इसका इस्तेमाल कर सकते हो। मित्रों, वीडियो में दी गई जानकारी यदि आपको अच्छी लगी हो तो आपसे रिक्वेस्ट है, वीडियो के नीचे दिए गए लाल बटन पर क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब करें और प्यारा सा कमेंट करें। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें और अपने दोस्तों में शेयर करें। अब मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ, नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए नमस्कार। जय हिंद, जय भारत।